Hello student, today we will start another topic, that is classification of business activities. So business activities are classified into two part on the basis of function. Function के basis पर जितनी भी business activities होती हैं वो दो part में divided है. First is industry and second is commerce. What is industry? So industry includes all those activities which are related to the conversion of raw material into useful product. यानी वो एक्टिविटी जिसमें रॉ मटेरियल को कन्वर्ट करा जा रहा है और यूजफुल प्रोडक्ट बनाया जा रहा है वो इंडस्ट्री के अंदर आता है. इट इंक्लूड्स द एक्टिविटीज़ रिलेटेड टू प्रोडक्शन प्रोसेसिंग. इसके अंदर जो एक्टिविटीज़ होती हैं उसमें प्रोडक्शन होता है, प्रोसेसिंग होता है एंड रिप्रोडक्शन ऑफ लिविंग स्पीसीज एंड एनिमल हस्बेंड्री. ये सारी चीज़ें इसके अंदर आती हैं इंडस्ट्री में. ठीक है. और इंडस्ट्री की जब हम बात करते हैं सो बेसिकली इंडस्ट्री इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट. फर्स्ट इज प्राइमरी इंडस्ट्री, सेकंड इज सेकेंडरी इंडस्ट्री and third is tertiary. So on the basis of function, business activities are classified into two parts. First is industry and second is commerce. So industry includes all those activities which converts raw material into useful product. यानी raw material को convert करा जा रहा है useful product में. It includes activities related to production, processing as well as activities related to rearing and reproduction of एनिमल्स और अदर लिविंग स्पीसीज. ठीक है. इसके अंदर कौन कौन सी एक्टिविटीज़ आती हैं? प्रोडक्शन, प्रोसेसिंग, उसके अलावा रियरिंग एंड रिप्रोडक्शन ऑफ एनिमल्स और अदर स्पीसीज आती हैं. जब हम बात करते हैं इंडस्ट्री की, वी टॉक अबाउट इंडस्ट्री. इंडस्ट्री कैन बी क्लासिफाइड इनटू थ्री पार्ट. थ्री ब्रॉड कैटेगरी में डिवाइडेड हैं. फर्स्ट इज प्राइमरी, सेकेंड इज सेकेंडरी एंड थर्ड इज टर्शरी. सो नाउ विल डिस्कस प्राइमरी, देन सेकेंडरी एंड टर्शरी. Now primary industries. So primary industries includes all those activities which are related to the extraction of natural resources and reproduction of living species. यानी ये कह सकते हैं इसके अंदर वो सारी एक्टिविटीज़ होती हैं और या कह सकते हैं वो सारी इंडस्ट्रीज़ जो एक्सट्रैक्शन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज से रिलेटेड हो, यानी नेचर से कुछ चीज़ एक्सट्रैक्ट करी जा रही है, डिराइव करी जा रही है, एंड रिप्रोडक्शन ऑफ लिविंग स्पीसीज. तो प्राइमरी इंडस्ट्री में यही आता है, एक्सट्रैक्शन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज एंड रिप्रोडक्शन ऑफ लिविंग स्पीसीज. एंड दीज इंडस्ट्रीज कैन बी ब्रॉडली क्लासीफाइड इनटू टू पार्ट्स. दो पार्ट में ये क्लासीफाइड होती हैं. फर्स्ट इज एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री एंड सेकेंड इज जेनेटिक इंडस्ट्री. सो व्हाट इज एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री? एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री वो इंडस्ट्रीज होती हैं, वो सारी इंडस्ट्रीज जो नेचुरल रिसोर्स को एक्सट्रैक्ट कर रही हैं. ठीक है. So those industries which involves in the extraction of something from natural resources. Natural resources से कोई चीज़ जो एक्सट्रैक्ट करी जा रही है वो एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री में आती है. सच एज मिनरल फ्रॉम अर्थ. अर्थ में से मिनरल जो एक्सट्रैक्ट करे जा रहे हैं, जैसे आयरन ओर, ये ज़मीन में से निकाला, नेचर से निकाला, अर्थ से निकाला, ये एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री में आता है. एंड फिशेस फ्रॉम रिवर, रिवर्स में से फिशेस एक्सट्रैक्ट करी, निकाली और उसको इस्तेमाल करा, वो सारी चीज़ें इस एक्सट्रैक्टिव इंडस्ट्री में आती हैं. नाउ जेनेटिक इंडस्ट्री. जेनेटिक इंडस्ट्रीज आर दोज इंडस्ट्रीज विच इन्वॉल्व इन द एक्टिविटीज़ ऑफ रियरिंग ऑफ ब्रीडिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जैसे कि बर्ड्स, पोल्ट्री फार्मिंग, ये जेनेटिक इंडस्ट्री में आता है. प्लांट्स, टिश्यू कल्चर, हॉर्टिकल्चर आ गया. एनिमल, जैसे एनिमल्स को हम पालते हैं, एनिमल हस्बेंड्री, लाइक रियरिंग ऑफ एनिमल्स या कैटल्स फॉर मिल्क, मिल्क के लिए रियरिंग कर रहे हैं जानवरों की, तो ये जेनेटिक इंडस्ट्री में आता है. ठीक है. नाउ द सेकेंडरी इंडस्ट्री. सो बेसिकली सेकेंडरी इंडस्ट्रीज आर दोज इंडस्ट्रीज विच यूज द प्रोडक्ट ऑफ प्राइमरी इंडस्ट्री एंड कन्वर्ट रॉ मटेरियल इनटू फिनिश गुड्स. यानी ये सेकेंडरी इंडस्ट्री वो इंडस्ट्रीज होती हैं जो प्राइमरी इंडस्ट्री का जो प्रोडक्ट आते हैं उन प्रोडक्ट को वो रॉ मटेरियल के लिए इस्तेमाल करती हैं और फिर उस रॉ मटेरियल को वो कन्वर्ट करती हैं फिनिश गुड्स में. ठीक है. सो सेकेंडरी इंडस्ट्री मेक्स यूज ऑफ प्रोडक्ट विच आर एक्सट्रैक्टेड एंड प्रोड्यूस बाय द प्राइमरी इंडस्ट्री. तो प्राइमरी इंडस्ट्री ने जो भी प्रोडक्ट एक्सट्रैक्ट करे थे या प्रोड्यूस करे थे उनको वो इस्तेमाल करती है एज देयर रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल की तरह इस्तेमाल करती है एंड प्रोड्यूस फिनिश प्रोडक्ट्स, और फिर उसको फिनिश प्रोडक्ट बनाती है. फॉर एग्जाम्पल माइनिंग ऑफ ओर इज डन इन
प्राइमरी इंडस्ट्री। प्राइमरी इंडस्ट्री में माइनिंग ऑफ ओर हुआ, ऑफिस उस ओर का इस्तेमाल करा सेकेंड इंडस्ट्री ने एंड कन्वर्टेड दैट ओर इनटू स्टील। फिर उन्होंने क्या करा, उस ओर को स्टील में कन्वर्ट कर दिया। सो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ स्टील इज डन इन सेकेंड इंडस्ट्री एंड माइनिंग ऑफ ओर इज डन इन प्राइमरी इंडस्ट्री। सो बेसिकली दे आर ऑफ टू काइंड। सेकेंडरी इंडस्ट्री दो तरह की होती हैं, फर्स्ट इज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री एंड सेकेंड इज कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री। सो व्हाट इज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री? सो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज आर दोज इंडस्ट्रीज which are engaged in the process of conversion of raw material or semi finished goods into finished goods। यानी रॉ मटेरियल को वो कन्वर्ट करती है फिनिश गुड्स में और सेमी फिनिश को भी फिनिश गुड में कन्वर्ट करती हैं। वो सारी इंडस्ट्री मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में आती है। फॉर इट और ये भी कह सकते हैं कि दैट दीज इंडस्ट्रीज क्रिएट अ फॉर्म यूटिलिटी इन द रॉ मटेरियल। रॉ मटेरियल के अंदर एक फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल द कन्वर्जन ऑफ टिम्बर इनटू फर्नीचर, यानी टिम्बर का इस्तेमाल करा, उसे कन्वर्ट करा फर्नीचर में, ठीक है। उसी तरह आयरन ओर को कन्वर्ट करा स्टील में, तो ये फॉर्म यूटिलिटी क्रिएट करते हैं। एंड बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज प्रोड्यूस टू टाइप ऑफ गुड्स। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज दो तरह के गुड्स को बनाती हैं, फर्स्ट इज कंज्यूमर गुड एंड सेकेंड इज इंडस्ट्रियल गुड्स। So what is consumer goods? Consumer goods are those goods which satisfied the need of consumers directly। जो डायरेक्टली किसी भी कंज्यूमर की नीड को पूरा कर रहे हैं वो कंज्यूमर गुड्स कहलाते हैं। बेसिकली दे आर फॉर डे टू डे कंजप्शन, वो डे टू डे कंजप्शन के लिए इस्तेमाल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल बटर, टी, कॉफ़ी, सोप, ये सारे के सारे कंज्यूमर गुड्स में आते हैं। एंड इंडस्ट्रियल गुड्स, इंडस्ट्रियल गुड्स आर दोज गुड्स विच आर प्रोड्यूस फॉर मैन्युफैक्चरिंग कंज्यूमर गुड्स, यानी वो गुड्स जो कंज्यूमर गुड्स को बना रहे हैं वो इंडस्ट्रियल गुड्स में आते हैं। फॉर एग्जाम्पल मशीनरी, टूल्स, इक्विपमेंट्स, उनका इस्तेमाल करके कंज्यूमर गुड्स बनते हैं। तो दिस इज़ ऑल अबाउट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री। अभी हम इसके टाइप्स के बारे में पढ़ेंगे। व्हाट आर द टाइप्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री? द टाइप ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज आर ऑफ 4 टाइप्स। फर्स्ट इज एनालिटिकल इंडस्ट्रीज। सो एनालिटिकल इंडस्ट्रीज ब्रोक द रॉ मटेरियल इनटू डिफरेंट पार्ट्स। वो एक रॉ मटेरियल रिसोर्स का इस्तेमाल करता है, उसको डिफरेंट पार्ट्स में तोड़ता है, ब्रेक करता है और फिनिश गुड्स को बनाता है। फॉर एग्जांपल कन्वर्जन ऑफ क्रूड ऑयल इनटू पेट्रोलियम, डीजल, केरोसिन, ये सारी चीज़ें क्रूड ऑयल को कन्वर्ट करके बनती हैं, ये एनालिटिकल इंडस्ट्री में आती हैं। सो एनालिटिकल इंडस्ट्रीज आर दोज इंडस्ट्रीज which convert the basic raw material and broke them into different parts। यानी वो रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करती है, उसे डिफरेंट पार्ट में ब्रोक करती है और फिनिश गुड्स बनाती है। फॉर एग्जाम्पल क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल इज ब्रोकन इनटू डिफरेंट पार्ट्स, इनटू डिफरेंट फिनिश प्रोडक्ट्स लाइक केरोसिन, डीजल, पेट्रोलियम, गैसोलीन, एलपीजी, ये सारी चीज़ क्रूड ऑयल को ब्रेक कर कर फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन टावर में रखकर तैयार करी जाती है। ये एनालिटिकल इंडस्ट्री में आती है। ना सेकेंड इज सिंथेटिक इंडस्ट्री। सो सिंथेटिक इंडस्ट्रीज यूज 2 or more raw material and mix them so that they can produce finished goods। यानी 2 or more मटेरियल्स को मिक्स करा जाता है, एक या एक से ज़्यादा मटेरियल को मिक्स करा जाएगा और एक फिनिश्ड प्रोडक्ट बनाया जाता है इसमें। फॉर एग्जाम्पल सोप, ड्यूरिंग द फॉर्मेशन ऑफ सोप so many materials, 2 or more materials are mixed and soap is prepared। उसी तरह पेंट्स की हम बात करते हैं। इन पेंट्स को बनाने के लिए भी कई तरह के रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं, उन्हें मिलाया जाता है, उन्हें मिक्स करा जाता है, तब जाके पेंट तैयार होता है। तो ये सिंथेटिक इंडस्ट्री में आती हैं सारी चीज़ें। नाउ प्रोसेसिंग इंडस्ट्री। इन प्रोसेसिंग इंडस्ट्री द बेसिक रॉ मटेरियल इज प्रोसेस थ्रू वेरियस स्टेजेस एंड फिनिश गुड्स इज प्रिपेयर्ड। यानी रॉ मटेरियल को वेरियस स्टेजेस में हम लेके जाते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं और फिर उसके प्रोसेसिंग के बाद लास्ट में फिनिश गुड बनता है। फॉर एग्जांपल टेक्सटाइल, टेक्सटाइल में क्या होता है? टेक्सटाइल में सबसे पहले धागा बनता है, थ्रेड बनता है, थ्रेड से फैब्रिक बनता है, उस फैब्रिक से जो है ना कपड़े तैयार होते हैं। ये सारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री में आते हैं। स्टील मैन्युफैक्चरिंग में भी इसी होता है।
सबसे पहले आयरन ओर आता है, उस आयरन को ओर को प्रोसेसिंग करते हैं, फिर आयरन बनाते हैं, फिर आयरन को से फिर स्टील बनाते हैं। तो कई तरह की वेरियस स्टेजेस हुई, कई तरह की प्रोसेसिंग हुई। उसी से शुगर इंडस्ट्री में शुगर आया, उसे फर्मेंटेशन करा, उसको फिर चीनी में कन्वर्ट करा, शुगर में कन्वर्ट करा, तो ये सब प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में आता है। नाउ नेक्स्ट इज असेंबली इंडस्ट्री। असेंबली इंडस्ट्रीज यूज़ वेरियस फिनिश्ड प्रोडक्ट्स, वो बहुत सारे फिनिश प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, फिर उन्हें असेंबल करते हैं, उन्हें जोड़ते हैं और एक नया फिनिश प्रोडक्ट तैयार करते हैं। सो दे रिक्वायर वेरियस फिनिश प्रोडक्ट्स एंड आर कंबाइंड टू प्रोड्यूस अनदर फिनिश प्रोडक्ट, एक और अनदर फिनिश प्रोडक्ट बनाते हैं। फॉर एग्जांपल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कंप्यूटर्स, कंप्यूटर की जब मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उसमें एलईडी अलग कहीं और से बनकर आती है, मदरबोर्ड कहीं और से आता है, बहुत सारी चीज़ों आती हैं, फिर उसको कंबाइन करते हैं और फिर जाके वो कंप्यूटर बनता है। सो दिस इज़ ऑल अबाउट असेंबली इंडस्ट्री। तो ये चारों की चारों ये मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है। नाउ द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज। सो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज आर कंसर्न विद द कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड्स, डैम्स, बिल्डिंग्स ETC, यानी वो इंडस्ट्री जिसमें रोड्स, डैम्स, बिल्डिंग्स, ब्रिजेस ये सब बन रहे हैं, वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आता है। एंड दीज इंडस्ट्रीज यूजेज द प्रोडक्ट्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज। तो ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज़, ये हमेशा प्राइमरी और सेकेंडरी और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ की चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि सीमेंट हो गया, आयरन ओर हो गया एंड स्टील, लाइम, इन सब का इस्तेमाल कर ही कंस्ट्रक्शन करा जाता है। डैम्स, रोड्स, ब्रिजेस ये सब बनाए जाते हैं। एंड वन ऑफ द यूनिक फीचर ऑफ दिस कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इज दैट the product cannot be moved or transferred or shifted to other place, यानी अदर प्लेस में जो भी प्रोडक्ट उन्होंने बनाए जैसे कि डैम्स, रोड्स, ये सब, इनको हम ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, ना शिफ्ट कर सकते। जहाँ बने हैं वहीं वो हमेशा रहेंगे, कहीं पे भी इसको लेके नहीं जाया जा सकता। एंड दे आर ऑलवेज फिक्स्ड, हमेशा फिक्स रहते हैं इसके जो प्रोडक्ट्स हैं। नाउ द टर्शरी इंडस्ट्री और सर्विस इंडस्ट्री। सो टर्शरी और सर्विस इंडस्ट्री का मेन जो मोटिव होता है वो स्मूथ फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। जो गुड्स एंड सर्विसेज बने हैं उनका स्मूथ फ्लो बना रहे, ये मेन काम टर्शरी इंडस्ट्री का होता है। सो टर्शरी इंडस्ट्री इज कंसर्न विद प्रोवाइडिंग सर्विसेज विच फैसिलिटेट स्मूथ फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, यानी टर्शरी इंडस्ट्रीज वो सर्विस प्रोवाइड करती हैं जिसमें स्मूथ फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज रहे। दीज इंडस्ट्रीज हेल्प द एक्टिविटीज़ ऑफ प्राइमरी एंड सेकेंडरी इंडस्ट्रीज़। तो ये वाली जितनी भी टर्शरी इंडस्ट्रीज़ होती हैं वो कहीं ना कहीं प्राइमरी और सेकेंडरी इंडस्ट्री को हेल्प करती हैं। फॉर एग्जांपल ट्रांसपोर्ट बहुत हेल्प करता है प्राइमरी और सेकेंडरी को, बिकॉज ऑफ ट्रांसपोर्ट द गुड्स कैन बी शिफ्टेड फ्रॉम द प्लेस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग टू द मार्केट, टू द अल्टीमेट कंज्यूमर। बिना ट्रांसपोर्टेशन के रॉ मटेरियल एक जगह एक पर्टिकुलर प्लेस से दूसरे प्लेस पर नहीं जा पाएगा, फिनिश गुड्स भी एक प्लेस से दूसरे प्लेस नहीं आ पाएगा। तो इसमें गुड्स का स्मूथ फ्लो बन पा रहा है बिकॉज ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। सेकंड इज बैंकिंग प्रोवाइड द फैसिलिटी ऑफ क्रेडिट की फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं, लोन की फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं ट्रेडर्स के लिए, मैन्युफैक्चरर। नाउ इंश्योरेंस प्रोवाइड वेरियस कवरेज फ्रॉम रिस्क। कई तरह के रिस्क होते हैं, उन रिस्क को कवर करने के लिए इंश्योरेंस इन्वॉल्व होता है, और एज यू ऑलरेडी नो कई तरह के रिस्क हैं बिजनेस में, तो उस रिस्क को कवर अप करता है इंश्योरेंस। एंड नेक्स्ट इज वेयर हाउसिंग इज अ प्लेस वेयर गुड्स आर केप्ट सो दैट दे कैन बी यूटिलाइज विद इन अ ईयर। तो वेयर हाउसिंग में चीज़ों को रखा जाता है ताकि उन्हें पूरे साल और आगे टाइम तक उसे इस्तेमाल करा जा सके और स्पॉइलेज से बचाया जा सके, और जब भी डिमांड हो उस डिमांड के अकॉर्डिंगली वेयर हाउस से मार्केट प्लेस में शिफ्ट करा जा सके सामान को। एंड नेक्स्ट इज एडवर्टाइजमेंट। सो एडवर्टाइजमेंट बेसिकली प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन टू द कस्टमर्स। अगर कस्टमर्स को इन्फॉर्मेशन नहीं होगी प्रोडक्ट की तो वो कभी भी प्रोडक्ट नहीं खरीद पाएंगे। तो बेसिकली ये सारे के सारे ट्रांसपोर्टेशन, बैंकिंग, इंश्योरेंस, वेयर हाउसिंग एंड एडवर्टाइजिंग ये सर्विसेज इंडस्ट्री में आते हैं, और इनका मेन काम होता है टू फैसिलिटेट स्मूथ फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। गुड्स एंड सर्विसेज का स्मूथ फ्लो होना इनके द्वारा ही पॉसिबल हो पाता है।
So this is all about tertiary or service industry.